पूरा सुनना, अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, सच बता रहा हूँ। पत्नी टीवी देख रही थी, तभी पति गुस्से में आया और टीवी को उखाड़ कर बोला, रुक तुझे तो मैं बताता हूँ, और बाहर टीवी जाकर तोड़ दिया। तभी उसका भाई बोला, ये क्या किया भैया आपने? एलईडी को तोड़ दिया। पति बोला, हाँ तोड़ दिया, और क्या करता, कब से चिल्लाता जा रहा हूँ, तेरी भाभी सुनती ही नहीं है, बस पूरा दिन टीवी में घुसी रहती है। मैं और पतियों जैसा नहीं हूँ जो अपनी पत्नी को सर पे बैठा के रखूं। भाई बोला, क्या यार भाभी आप भी सुन लिया करो, फालतू में इतना बड़ा नुकसान करवा दिया, कोई जरूरी काम भी हो सकता है भैया को। पत्नी बोली, सॉरी मुझसे गलती हो गई। वैसे क्या बोल रहे थे आप? इसके बाद जो पति ने कहा उसे सुनकर तो आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, लेकिन उसे सुनने से पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेंगे अगर आपने अगले 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किया तो। 3, 2, 1, go! पति अपने पत्नी से बोला, वो मैं पूछ रहा था झाड़ू लगाने के बाद पोछा लगाऊं या फिर तुम्हारे लिए नाश्ता।